द सोलिट्री रीपर इसका वीडियो पार्ट टू जो फिफ्थ स्टैंडर्ड रह गया था इसे मैं एक बार फिर से पढ़ा देता हूँ विल नो वन टेल मी वॉट्स यू सिंग्स पर हैप्स द प्लेंटिव नंबर्स फ्लो फॉर ओल्ड अनहैप्पी फार ऑफ थिंग्स एंड बैटल्स लॉन्ग एगो इसमें कभी कह रहे हैं कि विल नो वन टेल मी वॉट्स यू सिंग्स अब क्या है ना कि कवि ने उसको सुना है अब कि पहाड़ पर एकांत एक, एक लड़की है जो अपना फसल काट रही है बांध रही है और एक उदास भरी गाने गा रही है तो आखिर क्यों गा रही है एक मन में सवाल तो उठता है विल नो वन टेल मी वाट्स दी सिंग्स क्या कोई मुझे नहीं बताएगा कि वह क्या गाती है अब वो पूछ रहे हैं अब वो खुद से अंदाज भी लगा रहे हैं क्या सोच रहे हैं कि पर प्लेंटिव नंबर्स फ्लो फॉर ओल्ड अनहैप्पी फार ऑफ थिंग्स एंड बैटल्स लॉन्ग एगो अब वो कह रहे हैं कि शायद वो एक उदास गाना इसलिए गा रही होगी कि कुछ पुरानी दुख भरी बात उसको याद आ गई होगी या फिर कई वर्ष पहले कुछ झगड़ा हुआ होगा लड़ाई हुई होगी शायद उससे वो याद आ गया होगा इसलिए वो ऐसा उदास भरे गाने गा रही है ये अब ये उम्मीद ऐसा लगा रहे हैं सोच रहे हैं मन में आगे कवि क्या कहते हैं हम देखेंगे सिक्स स्टेंडा में जब कि आगे कवि कह रहे हैं कि और इज इट सम मोर हम्बल ले फैमिलियर मैटर ऑफ़ टुडे सम नेचुरल sorrow, लॉस और पेन that हैज़ बिन एंड मे बी अगेन इसमें कभी आगे क्या कह रहे हैं कि हो सकता है और मीन्स और या या हो सकता है इट इट्स सम मोर हम्बल फैमिलियर मैटर ऑफ टुडे या हो सकता है कि पुरानी बातों के बारे में न होकर हमारे आज के दुख के बारे में हो आज कोई प्रॉब्लम हुई होगी इसलिए वो ऐसा उदास होकर गाना गा रही है आगे बोल रहे हैं कभी कि सम नेचुरल सौरव कुछ ऐसे प्राकृतिक दुख भी हो सकते हैं लॉस खोना हो सकता है पेन दर्द हो सकता है दैट दैट हैज़ बिन एंड मे बी अगेन कभी कह रहे हैं कि कुछ ऐसे प्राकृतिक दुख दर्द या खोने के बारे में है जो हो चुका है या फिर हो सकता है ऐसा ऐसा लग रहा है कि कुछ और भी घटना ना घट जाए ये लड़की सोच रही है और ऐसा दुख भरे गाना गा रही है वाट एवर द थीम द sang सेंग एज इफ हर सॉन्ग कुड no एंडिंग आई saw हर सिंगिंग एट हर वर्क एंड ओवर द सिकल bending. अब कभी कहना है कि वाट एवर जो भी हो वह युवती जो भी विषय पर गाना गा रही है जो भी उसका थीम है मानो जो गीत का कोई अंत नहीं हो सकता आई सॉ हर सिंगिंग एट हर वर्क एंड एंड ओवर द सिकल बेंडिंग मैंने उसे गाते हुए देखा जब वह झुककर हंसी से फसल काट रही थी नेक्स्ट सबसे लास्ट स्टेंजर देख लेते हैं आई लिस्ट मोशनलेस एंड स्टिल एंड आई एंड एज आई माउंटेड अप द हिल द म्यूजिक इन माई हार्ट आई बोर लॉन्ग आफ्टर इट वॉज हर्ड नो मोर कभी कह रहे हैं कि आई लिसेंड मैं चुपचाप बिना हिले डुले उसको सुनता रहा आई लिसेंड मोशनलेस मोशन लेस मतलब बिल्कुल स्थिर मैं चुपचाप बिना हिले डुले उसको सुनता रहा एंड एंड एज़ आई माउंटेड ऑफ दिल और फिर मैंने पहाड़ी पर चढ़ना शुरू किया द म्यूजिक इन माई हार्ट आई बोर उस म्यूजिक ने मेरे दिल में एक जगह बना ली थी मेरे हृदय को म्यूज़िक लग गया था लॉन्ग आफ्टर इट वॉज़ हर्ट नो मोर हालांकि अब मैं उस पहाड़ पर जाने वाला नहीं हूँ जाऊँगा तो उस लड़की से मुलाकात होगी नहीं होगी वो गीत मुझे दोबारा सुनने को मिले या ना मिले लेकिन उस गीत ने मेरे दिल में जगह बना ली है लॉन्ग आफ्टर इट वॉज हार्ड नो मोर मुझे पता है कि अब गीत मुझे दोबारा सुनाई नहीं देगा लेकिन वो दिल में वो मेरे जो वो जो गीत है वो अब मेरे दिल में बस गया है तो ये थी ये था पोएम और सोलिट्री रिपर आई होप कि आपको पसंद आया होगा ये पार्ट टू था और इस पार्ट टू को मैंने बनाकर के अपने गुरुकुल के यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दिया है धन्यवाद